एक नन्ही सी चिड़िया थी जिसका नाम चुन्नी था। चुन्नी चिड़िया बड़ी सयानी एक दिन गांव जाती है। गांव का माहौल देखकर वो घबरा सी जाती है। जोर जोर से चिल्लाती, खाना दे दो, खाना दे दो। कोई न सुनता चुन्नी की, फिर वहाँ रोने लग जाती है। जोर जोर से रोती है और हर घर में घूमती है। खाना ना मिल पाता है और रात सी हो जाती है। चुन्नी चिड़िया उदास सी एक घर के बाहर खड़ी रहती, कहती खाना ना देता, अब कैसे खाना मैं खाऊं। तभी एक जोर से आवाज उसे है आती है, कोई तो मेरा दोस्त बनो भाई, कोई तो मेरा दोस्त बनो। यहाँ आवाज सुनकर चुन्नी उस घर के अंदर जाती है। मैं बनूंगी तुम्हारी दोस्त। अंदर जब वो जाती है मुस्कान दिख जाती है, अरे मुझे खाना दे दो, मैं तुम्हारी दोस्त बन जाऊंगी। जोर से है भूख लगी मुझे, जोर से है प्यास लगी। मुस्कान चुन्नी को देख खुशी के मारे झूमती, कहती खाना दूंगी तुझे, पहले मेरी दोस्त बन। चुन्नी मुस्कान दोनों ही अच्छी दोस्त बन जाती है। मुस्कान चुन्नी को जी भर के खाना खिलाती है। चुन्नी खाना खाती है और पानी अच्छे से पीती है। दोनों अच्छी दोस्त और फिर बन जाती है। दूसरी सुबह होते ही चुन्नी और मुस्कान सैर सपाटे पर जाती है। कहती चुन्नी मेरी प्यारी दोस्त है, मुस्कान तू सयानी है। मुस्कान जोर से कहती है तुम मेरी प्यारी दोस्त है, चुन्नी मेरी दोस्त है। चुन्नी चिड़िया बड़ी सयानी जोर जोर से हंसती है। कहानी पसंद आई तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना जी।